तो दोस्तों नमस्कार। आज की वीडियो में आप सीखने वाले हैं आवाज़ अगर छोड़ती पकड़ती है किसी भी साउंड की ब्लूटूथ के एक तरफ की या फिर दोनों तरफ की, तो हम आपको बताएंगे। हमारे पास है यूबोन कंपनी का नेक बैंड वायरलेस ब्लूटूथ। तो इसमें देखिए दोस्तों, इस वाले साउंड में आवाज़ कभी आती है और कभी नहीं आती है, ऑटोमेटिक छोड़ देता है और बंद हो जाता है। तो इसमें क्या समस्या है, इस समस्या को कैसे हम दूर करेंगे, तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में हम आपको दिखाते हैं। पूरा वीडियो वॉच करिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ऐसे ही और अच्छी वीडियो देखने के लिए। तो चलिए हम इसको चेक करते हैं। सबसे पहले ये वाला जो साउंड है इसका कभी बजता है कभी नहीं बजता है। तो इसको हमने कनेक्ट कर रखा है मोबाइल से। इसको देखते हैं कि कहाँ से, यहाँ से समस्या आ रही है कि यहाँ से समस्या आ रही है। तो चलिए दोस्तों इसको देखते हैं। इसको दोस्तों क्या करना है, देखिए जैसे हम म्यूजिक इसमें बज रही है कान में लगाते हैं, तो इसको यहाँ से हल्का सा थोड़ा सा ऐसे करके हमें, देखिए इस तरह से हमें इसको ऐसे करके खींचना है। अगर ये खींचने में, बंद करने में अगर म्यूजिक बंद चालू हो रही है तो समझ जाइए कि यहाँ से प्रॉब्लम है। और अगर इसमें यहाँ से ऐसे करने के बाद यहाँ समस्या आ रही है, क्योंकि वायर यहाँ से खींचा हो जाता है या फिर यहाँ से खींचा हो जाता है, तब ये समस्या हो जाती है। एक साउंड बंद, थोड़ी देर बंद होने की फिर चालू हो जाने, कभी धक्का लग जाए तो फिर चालू हो जाता है। तो ये चीज़ की, तो दोस्तों हमने इसको चेक किया है। तो ये यहाँ से जब हम इसको ऐसा करते हैं तो म्यूजिक ऐसे करते हैं तो चालू होता है, इसके बाद ऐसा करते हैं तो बंद हो जा रहा है, ऐसा करते हैं चालू हो जा रहा है, फिर इसके बाद बंद हो जा रहा है। तो हमारी समस्या इस ब्लूटूथ में, यूबोन के ब्लूटूथ में दोस्तों समस्या यहाँ पर है। तो चलिए हम इसको रिपेयर करते हैं। इसको हम पहले इसको खोल लेते हैं। ये देखिए हमने इसको खोल लिया है। अब खोल करके हम आपको दिखाएंगे मेन इसका पॉइंट कि ये कैसे ख़राब है और कैसे ठीक होगा। देखिए यहाँ पर लॉक लगा है इसका। चलिए यहाँ से जो सोल्डिंग लगी है, ये सोल्डिंग को पहले हम हटा देते हैं। इसके बाद ये सोल्डिंग पहले यहाँ से पहले हटा देते हैं, फिर इसके बाद वायर चेक करते हैं कहाँ से इसमें समस्या है। इसका सोल्डिंग हमने हटा दिया है। चलो इसको हम थोड़ा सा इसको खींच करके देखते हैं कि इसमें कहाँ से समस्या है। इसमें ये देखिए हमने इतना खिंचाव कर दिया वायर में। तो गाइस देख सकते हैं ये लाल वाला जो वायर आया है, ये यहाँ पर देखो पॉइंट यहाँ पर ख़राब समझ में आ रहा है। ये देखिए यहाँ से मुड़ रहा है और ये भी यहाँ पर मुड़ रहा है। ये दोनों यहाँ से खिंचा हुए हैं। ये देखिए ये यहाँ पर ख़राब है। तो हमें इतने कट कर देते हैं, कट करके इसके बाद चेक करते हैं लगा करके कि बज रहा है कि नहीं बज रहा है। तो चलो पहले हम इसको इतना कट करते हैं। ये इतने वायर हमने इसके कट कर दिए। देखिए जहाँ से ये मुड़ाव इस तरह से दिख रहा है ना, ये देखिए ये मोड़ दिख रहा है यहाँ पर। ये जहाँ से मोड़ दिख रहा है वहीं से हमें ख़राब लगा तो हमने उसको कट कर दिया है। और इसके बाद ये जो एक्स्ट्रा इसका जो पार्ट है ये वाला, इसको भी हम निकाल देते हैं। ये देखिए हमने निकाल दिया है। चलो अब इसकी हम कर देते हैं सोल्डिंग। सोल्डिंग करने के लिए हमें पेस्ट की ज़रूरत होती है। आप चाहें तो इसको माचिस से जला सकते हैं, लेकिन हम माचिस से नहीं जलाएंगे, इसको ऐसे ही हम सोल्डिंग करेंगे। सोल्डिंग से जो ऊपर का जो इसका लेयर है वो ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाता है। आराम से करना है, अगर तेज़ से दबा करके करोगे तो अंदर का जो वायर है वो भी टूट जाएगा।
ये देखिए दोस्तों, इसमें सोल्डिंग आराम से हो गया है, ना तो हमें माचिस जलाने की ज़रूरत पड़ी है ना तो किसी चीज़ की। अब चलिए हम इसमें कर देते हैं अब सोल्डिंग एक एक करके दोनों में। ये देखिए हमने सोल्डिंग कर दिया है अच्छे तरीके से। अब हम सुनते हैं इसको कि ये रुक कर चलेगा कि बराबर कंटिन्यू चलेगा। चलिए दोस्तों हम इसको चेक कर लेते हैं पहले। हमने इसको गाइस चेक कर लिया है। चेक करने पर अब ये आवाज़ जो साउंड की थी रुक करके चलने की, वो अब नहीं हो रही है, अब कंटिन्यू ये बज रहा है। ये है इसका लॉक। लॉक को हम दबा देते हैं। दोस्तों इसको हमने फिट कर दिया है। अभी हमारा ब्लूटूथ कंप्लीट हो गया है। इसमें देख सकते हैं, आप देखे भी हैं कि कोई भी किसी तरह कोई चार्ज नहीं लगा, सिर्फ हमें वायर कट कर दिया और जोड़ दिया और हमारा ब्लूटूथ बन करके रेडी हो गया। इस तरह से आप घर पर इसको रेडी कर सकते हैं। मात्र एक सोल्डिंग मशीन की ज़रूरत पड़ेगी, वो ज़रूरी है क्योंकि उसके बिना कुछ नहीं हो सकता। वो सिर्फ वही रहेगा तो सब कुछ हो जाएगा। और ये पेस्ट चाहिए। दोस्तों कैसा लगा वीडियो? अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक कर दीजिए और बेल आइकन जरूर दबा दीजिए।